प्रिय दर्शकों नमस्कार, आपका हेल्थ केयर चैनल में स्वागत है। आज हम आपसे सूखी खांसी, अस्थमा खांसी, एलर्जी खांसी से छुटकारा पाने वाली दवाई के बारे में बात कर रहे हैं। यह दवाई घर पर बनाई जा सकती है। यह देसी दवाई पाचन और प्रतिरक्षा को संतुलित करने के साथ साथ सांस लेने में दिक्कत और ब्रोंकियल स्थितियों के लिए सबसे ज़्यादा लाभदायक है। जो चीज़ें इसमें पड़ती हैं उसमें से सबसे पहले सिट्टा मिश्री 160 ग्राम लेनी है। नंबर 2 बंसलोचन 80 ग्राम। नंबर 3 पिपली 40 ग्राम। नंबर 4 छोटी इलायची 20 ग्राम। दालचीनी 10 ग्राम। ये सब चीज़ें पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाती हैं। इन सबको कूट पीस कर किसी मलमल के कपड़े से कपड़ छान करके बंद डिब्बी में भरकर रख लें। लेने की विधि इस प्रकार है। बच्चों को हमने 1 ग्राम से 3 ग्राम तक उम्र के हिसाब से मधु में मिलाकर चटाना है। बड़ों को हमने 3 ग्राम से 5 ग्राम तक मधु में मिलाकर चटाना है और आधा घंटा कुछ नहीं खाना। अगर आप 1 महीना इस दवाई को लगातार लेते हैं तो आपको स्थायी रूप से फायदा होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यह दवाई वात, पित्त, कफ तीनों बीमारियों को शांत करती है। दवाई शुरू करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें। अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। आप अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखें। धन्यवाद। जय हिंद।